देख लो गाइस, 35, 60, 18 का टायर है MRF का। और ये देखो काफ़ी बड़ा कट लगा है, ये कट का साइज़ देखो। और टायर भी देखो नया है। अब 15,000 का टायर है भाई ये। और ये कट लग जाने की वजह से ये फालतू है। तो अपने पास कस्टमर आया है ऑनलाइन, अब इनको रिपेयर करके देंगे अपन, बिफोर आफ्टर शॉट दिखाएंगे। और आपकी गाड़ी में भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो वैशाली टायर में एक बार विज़िट करें, 100% गारंटी के साथ ये रिपेयर करके दूंगा। थैंक यू।